विंटर में बच्चों को कोल्ड, कफ एंड एलर्जीज बहुत जल्दी हो जाती है। इसलिए मैं उनकी इम्यूनिटी को डेली सपोर्ट देती हूँ विथ बेबी ऑर्गेनो पंच तुलसी ड्रॉप्स। ये तुलसी की 5 वैरायटीज से बना है, जैसे कि विष्णु तुलसी, कृष्णा तुलसी, वन तुलसी, नींबू तुलसी और शुक्ला तुलसी। इसका पावरफुल ब्लेंड सीजनल इलनेस से फाइट करने में हेल्प करता है, डाइजेशन एंड गट हेल्थ को सपोर्ट करता है और किड्स को विंटर्स में एक्टिव रखता है। अब रखो इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग और विंटर्स को बनाओ स्ट्रेस फ्री विथ बेबी ऑर्गेनो।